नमस्ते गाइस, कैसे आप सब? आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। एंड आई नो काफी टाइम के बाद ये वीडियो आ रहा है, क्योंकि पिछले एक महीने से मैं कहीं गया ही नहीं था घूमने के लिए। या हिमाचल में भी लॉकडाउन लग गया था, सो मैं सिर्फ इस हॉस्टल में था पिछले एक महीने से। एंड इस हॉस्टल का नाम है व्हाइट फॉरेस्ट बाय स्टम्प फ्राई। तो इस व्लॉग में बस आप यही सब देखेंगे कि मैंने पिछले एक महीने में क्या क्या किया। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। So guys, he is Bhavik, the co-founder of Stump Fry Hospitality. Hello guys. So Bhavik से मैं यहाँ पे कुछ सवाल पूछने वाला हूँ, क्योंकि मैं चाहता था कि आप लोगों को भी पता चले इस प्रॉपर्टी के बारे में, इस फ्रेंचाइजी के बारे में। So Bhavik, आपने अपने इस हॉस्टल का नाम या अपने फ्रेंचाइजी का नाम Stump Fry रखा है, सो why is that? I mean, इतना यूनिक नेम, क्योंकि हमने पहले कभी सुना नहीं इसके बारे में, तो इसके बारे में कुछ बताओगे आप? यहाँ पे I would like to correct you a little, because it's not a franchisee but it's a company which is called Stump Fry Hospitality Private Limited. Okay. We are a company and there are three co-founders. One of them is me. And Stump Fry, you know, we wanted a unique word wherein we can associate the feelings and experience when someone is traveling. So Stump Fry means that when you are traveling, there is no limitation where you can go. So you have a complete freedom. Wherever you want to go, say current destination is Manali, tomorrow you can go to Leh Ladakh, no one will object that thing. You are the complete in charge of that thing. So Stump Fry is a German word which stems from the traditional German houses where the parents go out and the children shout like Stump Fry, Stump Fry, yeah, yeah. So we can do whatever you want to do. And gradually this word started getting associated with travel and tourism. So this is how we got to know about this word, and then we felt, yeah, this matches to our culture, the vibe, and then we kept that name as a company's name. Okay, so other than that, आपका जो हॉस्टल है मनाली में, यहाँ पे क्या क्या फैसिलिटीज है? अगर मैं रूम की बात करूँ या यू नो वर्क स्टेशन की बात करूँ, सो उसके रिगार्डिंग अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ तो आप क्या बोलेंगे उस पर? मैं ये बताऊँगा कि यू नो अवर टारगेट मार्केट इज मिलेनियल्स एंड जेन ज़ी. So for them we have each and every category of rooms, like private rooms आप पकड़ लो, उसमें भी categories है, superior, standard, deluxe, हमारे पास dormitories है. Along with that we provide homemade food, because going forward what we believe is that workation will be in trend. Workation as in when you are working, along with that enjoying the vacation. So we have a very huge workstation here with high speed internet services from BSNL, which gives 5G connection via its fiber line. So we have a complete setup for around 30 to 35 people here, and when you are getting food, then yeah, you can work chill in the mountains and enjoy every vibe whenever you have weekend. Okay, so Bhavik, since I am living here from like last 1 month, तो आपको मेरे बारे में कुछ कहना हो तो बोल दे, थोड़ी बहुत तारीफ कर दो. जरूर जरूर. So he is a very nice guy, first of all. Oh, and thank you. Welcome. And it was always a pleasure to, you know, apart from being a guest, he was like a friend to us. And the video editing skills and the filmmaking skills that he has garnered on his own. So that is something everyone whoever comes to the hostel is in awe to, you know, looking at his videos and his work. So thanks a lot, Mohit, for preparing this also. And we love to host you here. Thank you so much, Bhavik bhai. So zara hostel se bahar nikalte hain. और ये सामने है गोस्ट स्टॉप जहाँ मैं पहले रह रहा था, और उसके जस्ट सामने है व्हाइट फॉरेस्ट ये गली में अंदर जाके, एंड पीछे एक फ्रूट वाले भैया की शॉप है, उनसे अभी थोड़ी देर में मिलवाता हूँ आपसे. और अभी मैं आपको लेके चलता हूँ उस जगह पे जहाँ पे कि मेरे दिन की या मेरी सुबह की शुरुआत होती थी, और वो है ये हैंग आउट 2020 कैफे. और यहाँ की चाय, उफ क्या ही बताऊँ मैं आपको. तो आइए चाय पीते पीते जरा भैया के साथ थोड़ा सा इंट्रो वगैरह मैं करा देता हूँ आपका. तो भैया आपका नाम क्या है सबसे पहले, तो आप मेरे व्यूअर्स को बताओ. मेरा नाम राजेश शर्मा है और मैं मनाली से ही हूँ, और मेरे को अभी ये कैफे निकाले हुए 8 महीने हो गए हैं, तो अभी बस स्टार्ट ही किया है. अच्छा भैया, आपने अपने कैफे का नाम रखा है हैंग आउट 2020, तो इसके पीछे का रीजन क्या है? मतलब मुझे थोड़ा यूनिक लगा हैंग आउट 2020, तो वो बताओगे जरा? इसके पीछे ये रीजन रहा कि मतलब कि 2020 सबको मालूम है कि सबके लिए, किसी के लिए बुरा वक्त रहा, किसी के लिए अच्छा वक्त रहा, राइट. तो मैं इसको एक अच्छे वक्त की तरह बदलना चाहता हूँ. मतलब मैंने 2020 में मेरा बिजनेस स्टार्ट किया, और कुछ लोग इसमें फ्रस्ट्रेट हो गए, किसी ने इसको अपनी अपॉर्चुनिटी बना दी. तो मैं ये चाहता हूँ कि 2020 कैसे यादगार टाइम रहे, कि मतलब कि लोग जब पीछे मुड़ के देखें तो इस 2020 को एक अच्छे दौर में याद करें, क्योंकि इसमें बहुत सारी चेंजेस हुई है. जैसे हमारा मनाली का एनवायरमेंट बहुत गंदा था, वो बहुत क्लीन हो गया.
और यहाँ पर लोग जो आपस में मतलब कि अच्छे से बात नहीं करते थे, अब 2020 में सब मिलकर बैठते हैं। एक बात मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे मनाली में मैंने हर जगह लाइक ऑलमोस्ट सभी कैफेज में मैंने चाय ट्राई किया और मुझे कहीं भी चाय अच्छी नहीं लगी। एंड दिस इज द ओनली प्लेस जहाँ पे मैं एक बार आया था ऐसी बस, यू नो आई वाज जस्ट पासिंग ऑन द वे एंड बस मुझे एक कैफे दिखा और मैंने भैया को बोला एक चाय दे दो। एंड ट्रस्ट मी गाइस, जब मैंने पहली बार यहाँ पे आके चाय टेस्ट किया ना, आई वाज लाइक वाओ। तो प्रोबेबली पूरे मनाली में, पूरे ओल्ड मनाली में, दिस इज द बेस्ट चाय यू विल एवर हैव। सो अगर आप ओल्ड मनाली में आ रहे हो तो इस कैफे में जरूर आइएगा और भैया के हाथ की चाय जरूर पीजिएगा, ठीक है। और ये भैया की शॉप, यहाँ पे केले लटक रहे हैं काफी सारे, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, तो यहाँ से मैं काफी सारे, मैंने एप्पल्स खाए हैं भैया से और मैंगो भी खिलाए उन्होंने, स्ट्रॉबेरीज भी खिलाई हैं, मतलब सब कुछ खिलाया है। कुछ बोलोगे भैया आप? नहीं सर, आपकी सेवा में हाजिर है, इतना ही हमारे को अच्छा लगा। नहीं, कुछ बोल दो लोगों को जो देख रहे हैं आपको, अगर मनाली आ रहे हो तो भाई इनकी शॉप से आप, मतलब देख सकते हैं कितना फ्रेश यहाँ पे सामान है। तो भैया कुछ और बोल दो यार, मतलब कुछ बोल दो यार, वैसे आप इतना हंसी मजाक करते हो, आप कैमरा कैमरा आती है, आप एकदम शर्मा रहे हो यार। चलो भैया थोड़ा शर्मा रहे हैं, कैमरा के आगे कॉन्शियस हो गए, बट काफी मतलब सही सामान देते हैं भैया यहाँ पे, तो आप इधर आके इनसे परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने जो मनाली देखा होगा, ओल्ड मनाली, वो कुछ इस तरह से देखा होगा, दुकानें खुली हुई हैं, मस्त शॉपिंग चल रही है, बट मैंने देखा कुछ इस तरह से, क्योंकि यहाँ पे लॉकडाउन लगा हुआ था एक महीने से, सारी दुकानें बंद थी, रोड्स पे कोई भी नहीं था। एंड फाइनली कुछ टाइम बाद लॉकडाउन खुला, शॉप्स फिर से खुलने लगी और ये था रेड फोर्ट ढाबा, जहाँ पे मैं लॉकडाउन में अपना फूड ऑर्डर किया करता था और यहाँ से खाना खाया करता था। एंड ट्रस्ट मी, अगर आपको होम कुक फूड खाना है पूरे मनाली में तो ये सबसे चीप और बेस्ट प्लेस है, तो यहाँ पे आइए और खाइए। एंड आंटी एकदम मस्त घर जैसा खाना बनाती हैं। और खाना खाने के बाद बस थोड़ा रिवर साइड बैठ के चिल। एंड हाँ, अगर आपको ओल्ड मनाली में लाइव म्यूजिक सुनना है तो ये वो जगह है माउंट वॉकर कैफे, एंड इसमें जो सिंगर है वो है अर्जुन भाई, तो बहुत ही तगड़ा गाते हैं यार, उनको जरूर सुनना आप जाके, ठीक है। तो अभी चलते हैं अपने हॉस्टल की तरफ वापस। सो आइए मैं आपको मिलाता हूँ इस हॉस्टल के कर्मठ कार्यकर्ता से, नकुल भाई। सो ही इज द मैनेजर, जरा हाय बोल दो कैमरे को। Hello. थोड़ा जोर से ब्रो। हेलो। ये भी ना बात, ये क्या कर रहे हो आप, झंडा टांग रहे हो एप्पल के पेड़ पे? नाइस, ये एप्पल के पेड़ पे झंडा टांग दिया गया है और एप्पल देखो यार बड़े हो गए काफी। ये दिखाता हूँ, ये देखो यार। ये बॉर्डर क्रॉस क्यों किया जा रहा है? अरे ये मर गया भाई, सुसाइड कर ली इस बंदे ने। अरे ये तो जिंदा है, अरे देखो ये जिंदा है। ओके कॉक लेने गए थे, ठीक, शटल कॉक। तो अभी यहाँ पे बैडमिंटन का गेम चालू होने वाला है और ये हमारे बाबा अशोक बाबा। धूप नहीं है फिर भी चश्मा लगा रखा है। और ये देखिए, इनको बस जरा सा कडल कर दो ये बिल्कुल फिर पूरा फैल जाती है। सो मीट हेजल, हाँ इसको बोलते हैं पेट मसाज। बाबा प्रभु कुछ बोलेंगे? Yeah, बोलिए। Now is the name of any person, place or thing. Okay, that's Braya. Say hi to the camera. You need to wave. So that's Braya. She's from New Zealand. और जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे अभी टूर्नामेंट चालू हो चुका है बैडमिंटन का और ये तड़ तड़ करके कॉक मारी जा रही है यहाँ से। तो ये थोड़ा एंजॉय करते हैं गेम। ओके दैट्स एशले एंड ही वांट टू से समथिंग। आई लाइक स्टफ, हाय। रियली? तो ये है इस हॉस्टल से व्यू और इस व्यू के साथ मैं आप सभी से गुड बाय कहता हूँ और जल्दी मिलता हूँ आपसे दूसरे ब्लॉग में। तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना और अपने परिवार का। गुड बाय।